ज़्यादा उठा हूँ। सकता है हमारी मौजूदगी में
آپ کا کیے جانے والا ہر اعتراض عبادت ہے، ہمارے جانے کے بعد کیا جانے والا اعتراض غیبت ہے۔ زیادہ آپ آئیں سوال کریں، ہم آپ کو جواب دیں گے۔ ہو سکتا ہے ہم نے واقعی غلط پڑھا ہو تو ہماری صلاح ہو جائے، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کے ذہن میں کوئی شبہ ہو تو وہ صحیح ہو جائے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دو جملے ہوں، ایک جھپکی میں سنا ہو ایک جھٹکے میں سنا ہو، تو ایک سمجھ میں آیا ہو دوسرا سمجھ میں نہ آیا ہو، تو جھپکی والا بھی بتا دیں گے اور جھٹکے والا بھی بتا دیں گے کہ کون سے جملے میں کہاں پر سارا۔ دوسری بات یہ ہے کہ کچھ شبہات بھی پیدا ہوتے ہیں ماہ عزہ کو لے کر، ماہ عزہ میں جو ہماری روش چلی آ رہی ہے، مجلس کے بعد دعا ہوتی ہے، مولانا دعا نہیں کراتے تو کیا محرم میں دعا کرنا ٹھیک نہیں ہے؟ بہت سے لوگ سورہ فاتحہ پڑھواتے ہیں، مولانا نے سورہ فاتحہ کسی کو نہیں پڑھوایا تو کیا محرم میں فاتحہ خوانی نہیں ہو سکتی؟ یہ کچھ شبہات ہیں جن کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ مجلس کے بعد دعا ہونی چاہیے، مگر قلت وقت مانے ہوتا ہے کہ ہم دعا کرائیں۔ محرم کے زمانے میں ایصال ثواب ہو سکتا ہے، مگر بزرگ اس لیے نہیں کراتے تھے کہ کہیں یہ شبہ نہ ہو جائے کہ ہم آل محمد کے ساتھ اپنے مرنے والے کو بھی یاد کریں۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ انہیں یاد نہیں کر سکتے، جنہوں نے امام باڑے بنوائے انہیں کب یاد کریں گے، جو نوحے خان حضرات گزر گئے انہیں کب یاد کریں گے، جو مرثیہ خان حضرات گزر گئے انہیں کب یاد کریں گے، جو زاکرین ممبر پہ پڑھتے پڑھتے دم توڑ چکے ہیں ان کا کیا کریں گے، انہیں کب یاد کریں؟ تو اگر ماہ عزہ میں کسی کے لیے سورہ فاتحہ پڑھا دیا جائے تو غلط نہیں ہے، بلکہ محبتوں کے تقاضے ہیں کہ انہیں بھی یاد رکھا جائے جو اس عزہ سے جڑے رہتے تھے، اس عزہ سے جڑے رہتے۔ لہٰذا یہ ذہن سے نکال دی۔ دوسری بات جو بہت اہم بات ہے، جو حالانکہ خطبات جمعہ میں اور مستقل رہنے والے امام جماعت کی ذمہ داری، اور یقیناً وہ ذمہ داری اپنی بات ہیں، مگر کچھ ذمہ داری ہمارے کاندھوں پر بھی آ جاتی ہیں جو اس فرش ادا کے حوالے سے ہم آپ کے سامنے کرتے ہیں۔ یہ فرش ادا فرش محبت ہے، اس پر نفرتوں کے پیمانے نہیں چھلکانے چاہیے، اس لیے کہ عبادت میں عداوت روا نہیں ہے۔ آج میرا جملہ واضح ہو جاتا ہے، عبادتوں میں عداوتیں روا نہیں ہیں، اس لیے جب مسجد میں جائیے تو عبادت کے لیے جائیے، عداوت کو گھر کی تہذیب میں چھوڑ کر آئیے، کسی سے ہاتھ ملانا پڑے تو عبادت سمجھ کے ملائیے، عداوت سمجھ کے چھوڑ نہ دیجیے۔ مجلس میں آئیے تو یہ سوچ کے نہ آئیے کہ فلاں ابن فلاں کے امام باڑے کی مجلس ہے، یہ سوچ کے آئیے کہ حسین ابن علی کی۔ اور جب تبرک تقسیم ہو تو یہ نہ سمجھو کہ وہ اپنے باپ کی خیرات بانٹ رہا ہے جو دشمنوں کو نہیں لینا چاہیے، وہ حسین کی خیرات بانٹ رہا ہے اور حسینی کو دعوت پھیلا کے لینا چاہیے۔ عبادت سمجھ کے اگر آپ کریں گے تو قابل قبول ہے، اگر رسم داری رواداری اور دکھاوے کے لیے آ جائیں گے تو پھر خدا ہی دلوں کا حال بہتر جائے۔ یہ مجلسیں تمنائیں ہیں فاطمہ زہرا کی، یہ مجلس تمنا ہے، پر کون ایسا انسان ہے جو اس کائنات میں تمنا نہیں کرتا؟ یہ پوری کائنات کی آرائش و زیبائش مرہون منت ہے تمناؤں کی، اگر کوئی ایسی ہوا چلے کہ جو تمناؤں کو اڑا کے لے جائے تو دنیا تو ہوگی مگر سنسان ہوگی، دنیا تو ہوگی مگر رنگ اڑا ہوا ہوگا، دنیا تو ہوگی مگر چہرے سے سرخی ضائع ہو چکی ہوگی، کائنات فخ ہو جائے گی اگر تمناؤں کا وجود دنیا سے نکال دیا جائے۔
कौन सा दिल है जो मचलता नहीं, कौन सा दिल है जिसमें तड़प नहीं, कौन सा दिल है जिसमें तमन्ना न उभरती हो। हर इंसान तमन्ना करता हो, मजहब की दीवारों में महदूद हो तो भी तमन्ना है, ला मजहबियत के दायरे में हो तो भी तमन्ना है, ऊंचा इंसान हो तो भी तमन्ना है, नीचा इंसान हो तो भी तमन्ना है, मादी इंसान हो तो भी तमन्ना है, रूहानी इंसान हो तो भी तमन्ना है। किसी को दुनिया की तमन्ना है तो तमन्नाएं भी मुख्तलिफ है। किसी को अच्छा घर चाहिए, किसी को अच्छे घर की तमन्ना है, तवज्जो कीजिएगा, किसी को अच्छे घर की तमन्ना है, किसी को ओहदे की तमन्ना है, किसी को ओहदे की तमन्ना है, किसी को अच्छे मकान की तमन्ना है, किसी को दौलत की तमन्ना है, किसी को सल्तनत की तमन्ना है, किसी को हुकूमत की तमन्ना है, किसी को ये तमन्ना है कि फला नेता से गुफ्तगु हो जाए, किसी को ये तमन्ना है कि फला आलिम से मुलाकात हो जाए, किसी को ये तमन्ना है कि फला आयतुल्लाह से मुलाकात हो जाए, किसी को ये तमन्ना है कि हमारा पोस्टर में नाम छप जाए, किसी को शोहरत की तमन्ना। तो कोई घर ऐसा है जहाँ तमन्नाएं न पनप रही हो? हर इंसान को तमन्ना की जरूरत है। अल्लाह वाले बंदे हैं तो आखिरत की तमन्ना है, दुनिया वाले हैं तो दुनिया की तमन्ना, आखिरत में भी मगफिरत की तमन्ना है, महशर की तमन्ना है, ज़ियारत की तमन्ना है, जन्नत की तमन्ना है, रज़ायते रब की तमन्ना, ये तमन्नाएं ही तो है। अगर इन तमन्नाओं का खात्मा कर दिया जाए तो फिर दुनिया में कुछ बचता नहीं है। हर इंसान तमन्ना करता है, मगर हर इंसान तमन्ना करता है जिसके पास कुछ ना हो, वो तमन्ना करे तो समझ में आता है जिसके पास सब कुछ हो। चुका हो वो महलों की तमन्ना क्या करे, तख्त की तमन्ना वो क्या करे जो तीन बार ठोकर मार के कहता हो उर गैरी, मेरे गैर के पास चली जा, तल्लाक तो के सलासा, मैं तो तुझे तीन बार तलाक दे चुका हूँ। और मैं अपने जो तख्त को ठोकर मार रहा है, ताज की तमन्ना वो क्या करे जिसके दस्तारे, जिसके सर पे मनकुंतों की दस्तार बांधी गई, वो जमीन की तमन्ना क्या करे जिसे अबू तुराब का लकब दिया गया, वो अच्छे लिबास की तमन्ना क्या करे जिसे कुदरत ने तथीर कबा से बदल कर दिया, किस चीज की वो तमन्ना करे, वो गिजाओं की तमन्ना करे जिसके बेटों के लिए जन्नत से जन्नत के फल आते हुए नजर आए, बताइए। आप समझते हैं कि अली दुनिया की तमन्ना नहीं कर सके? यकीनन अली के पास दुनिया की सारी चीजें मौजूद हैं। ताकत की तमन्ना वो क्या करे जो तीन दिन की उम्र में अजहे के दो टुकड़े कर देता, भरी जवानी में खैबर को उखाड़ देता, उसे किसकी तमन्ना? न ताकत की तमन्ना, न दौलत की तमन्ना, न सल्तनत की तमन्ना, न हुकूमत की तमन्ना, न जन्नत की तमन्ना भी नहीं। क्यों? इसलिए कि अली वो नहीं है जिसे जन्नत की तमन्ना हो, अली वो है जन्नत जिसकी तमन्ना करता है। अब इसका मतलब ये है कि अली उस जात का नाम है जिसे तमन्ना नहीं है, तमन्नाओं को अली की तमन्ना, सारी आरज़ुओं को अली की आरज़ू, सारी हसरतों को अली की हसरत है। अब अली तलाश फजाइल में नहीं है, फजाइल तलाश अली में। और मेरे अभी तो दलील मौजूद है कि अली को फजीलतों की जरूरत नहीं है, फजीलतों को अली की जरूरत है। अगर अली को सूरह दहर की तमन्ना होती तो अली जाके सदका दे कर आते, अली को तमन्ना नहीं थी, सूरह दहर को अली की तमन्ना थी। इसलिए कुदरत ने कभी मिस्कीन को, कभी असीर को, कभी फकीर को इस दरवाजे पर भेजा। जुल्फिकार को अली की तमन्ना थी तो आसमान से भेजी गई, अली को विलायत की तमन्ना होती तो अंगूठी दी जाती, लेकिन विलायत को अली की तमन्ना थी, अली नमाज पढ़ रहे थे, रुकू में ज़कात दे दी गई है।
अली को तमन्नाओं की अली को किसी चीज की तमन्ना नहीं है, बल्कि तमन्नाओं को अली की तमन्ना है, फजीलतों को अली की तमन्ना है, हसरतों को अली की हसरत है। और मेरे अजीजों याद रखिएगा, हमारी तमन्नाएं भी मुख्तलिफ हैं। जिसके पास औलाद नहीं है वो औलाद की तमन्ना करता है, जिसके पास औलाद है वो परवान चढ़ने की तमन्ना करता है, जिसके पास लड़कियां हैं वो लड़के की तमन्ना करता है, जिसके पास लड़के हैं वो लड़की की तमन्ना करता है। जो नहीं होती है उसकी तमन्ना हो तो तमन्ना होती है, अली की अजीब तमन्ना है, अली की अजीब तमन्ना है। क्या अली के पास औलाद नहीं है? फिर औलाद की तमन्ना है क्या? नहीं, अली के पास औलाद है, बेटे भी हैं, बेटियां भी हैं, और बेटे तो ऐसे हैं जिसमें कायनात में किसी को नहीं मिले। सरदाराने जनावाराने जन्नत हसन हुसैन जैसे बेटे जिस बाप के पास मौजूद हो, अगर फिर भी उसके दिल में तमन्नाएं मचल रही हो। मैं तमन्ना पे गुफ्तगु नहीं करना चाहता था, मैं अजमत तमन्ना बताकर अली की तमन्ना की अजमत बताना चाहता हूँ। आपने महसूस किया कितनी तमन्नाएं? अली को कोई तमन्ना नहीं, सारी तमन्नाओं को अली की तमन्ना है। औलाद अली के पास ऐसी मौजूद है जहाँ कायनात में किसी के पास ऐसी औलादें नहीं, मगर इन औलादों के बावजूद भी, इस्मतों के बावजूद भी एक बहादुर बेटे की तमन्ना। क्या बताना चाहता है कायनात का अमीर दुनिया को? सारी तमन्नाएं हैं मगर दुनिया के पास तमन्ना है, अली के पास कोई तमन्ना नहीं है। अच्छा हुआ कायनात में अली ने एक तमन्ना कर ली ताकि नुसैरियों के लफों को सिला जा सके। कुदरत से अच्छी कोई जगह है? मुसल्ले से अच्छी कोई जगह है? इबादत से अच्छी कोई जगह है? या अली अगर बेटे की तमन्ना है तो राजो नियाज इलाही कर लीजिए, गुफ्तगू शुनीदे परवरदिगार कर लीजिए, अल्लाह से तकल्लुम कर लीजिए, उस बेनियाज से मांग लीजिए, इस नियाजबंदी को भी वो दूर कर देगा। का अली अल्लाह ही से मांगेगा, तमन्ना उसी से ही करेगा, मगर अगर अब तो महबूब के दरमियान तमन्ना रह जाएगी तो तारीख के कान में तमन्ना की आवाज कैसे पहुंचेगी? तारीख के सफार पर तमन्ना कैसे लिखी जाएगी? इसलिए अली तमन्ना को चुपके चुपके नहीं मांगेगा, बल्कि आवाज़ें बुलंद मांगेगा ताकि तारीख के कान भी सुन ले, किताबे तारीख के सफार भी लिख ले। अली तमन्ना, अली ने तमन्ना की है तारीख लिख ले। इसलिए अकील से कहा, भैया तुम तलाश करो, तुम हसब नसब के माहिर हो, तुम तलाश करो। मौला ये अकील से तलब तमन्ना क्यों है? का अकील के कान में तमन्ना डाल रहा हूं ताकि तारीख तमन्ना में अली की तमन्ना भी लिख दी जाए, तारीख तमन्ना में तमन्नाएं अली भी लिख दिया जाए। और इस तमन्ना का खुलासा दुनिया ये समझ ले कि मैंने शादी करने के लिए भाई से मशवरा मांगा है ताकि खातून खाना को मुतवज्जे भी कर दिया करना कि बच्चों की शादी के लिए खाली औरत का मिजाज जानना जरूरी है, रिश्तों का एहतराम करना भी जरूरी है। समाज ऐसे ही बनता है कि अगर बेटी या बेटे का रिश्ता तय करना हो तो कम से कम अपने भाइयों को बुला के बिठा के मशवरा कर लिया करो कि फला घर में शादी करें या ना करें। अगर ये काम करते हो तो अली की सीरत पे चलने वाले हकीकी मौलाई हो। रिश्तों को बालाए ताक रखे, अपनी तमन्नाओं को पूरा करना अली वालों का किरदार नहीं है। अली कायनात में सबसे बड़ी तमन्ना कर रहे थे, मगर इस सबसे बड़ी यानी पहली और अनोखी और अछूती तमन्ना अली की थी कि एक बेटा हो जाए। मगर किससे कहा? भाई को बुलाए। भाई को क्यों बुलाए? रिश्तेदारियों को इकट्ठा कर रहा हूं ताकि तारीख में रिश्तों की आबरू भी रह जाए, रिश्तों की आबरू भी रह जाए। इसलिए अकील को बुलाया
का बहादुर खानदान में शादी करो, शादी का पैमाना बताया, इस एतबार से शादी करना कि शजाअतें हो, इल्म हो, सखावत हो, किरदार हो। हमारा समाज जब शादी करना चाहता है तो दौलत देखता है, बैंक बैलेंस देखता है, शोहरत देखता है, ओहदा देखता है, सारी चीजें देखता है, नहीं देख पाता तो किरदार नहीं देख पाता। हमारा समाज सब कुछ देखता है, खूबसूरत देखता है, खूबसूरत नहीं देख पाता। खूबसूरत देखता है, खूबसूरत नहीं देख पाता। खूबसूरती लम्हों की होती है, खूबसूरती दवाम पसीर होती है। ढलती हुई उम्र छलकता हुआ हुस्न रुखसती के मैदान में चला जाएगा, मगर किरदार कभी नहीं ढलकता, किरदार कभी खत्म नहीं होता। अगर चाहते हो कि करबलाई समाज बने तो दौलत के पुजारी बनने के बजाय किरदार साजी का अमल शुरू कर दो, किरदार साजी का अमल शुरू कर दो। बड़े लिखे खानदानों की तलाश, अहले इल्म के खानदान, इसलिए कि खानदान के असरात बहरहाल आते हैं। जेनेटिक प्रॉब्लम्स आप जानते हैं, आज बहुत से लोग कहते हैं जिनको शुगर इसलिए है कि उनके बाप दादा को थी, उनको बीमारियां इसलिए है कि उनके बाप दादा को थी। तो अगर कुदरत जेनेटिक तौर से बुराइयों को नस्लों में मुंतकिल करती है तो अच्छाइयां भी नस्लों में मुंतकिल हो सकती है। आप जाहिल खानदान में शादी करोगे तो जाहिल समाज पनपने लगेगा, अहले इल्म में शादियां करोगे तो इल्म की बिनाएं कायम होने शुरू। इसलिए मैयार बनाया और बताया आली ने शादी। अब तो लोग शादी .com खोल के बैठ गए हैं और इंटरनेट के जरिए से शादी की रस्में तय की जा रही है। हालांकि आप एक जुमला कह दो बुरा ना मानिएगा, नेट NET, व्हाट इज द नेट, मीनिंग क्या है नेट के? कभी जाओ नेट माने जाल, बताइए नेट यानी जाल कहाँ डाला जाता है? जाल कहाँ डाला जाता है? जाल डाला जाल डाला जाता है नदी में, तालाब में डाला जाता है, फंसाने के ना कहिए मछलियाँ लफ्ज का एतबार रुस्वा ना हो जाए, इसलिए हंस के मुजाफ ना करे, मुजाफा भले दोनों लाए, मछलियां फंसाने के लिए। जब हम जाल डालते हैं मछलियां फंसाने के लिए तो खाली मछलियां फंसती हैं या कुछ और भी आ जाता है? कुछ कूड़ा आता है, कुछ करकट आता है, कुछ निजासतें आती हैं, कुछ गलाजतें आती हैं। जिस इंसान ने जाल डाल के मछली की तमन्ना की है वो मछली खाता है, कचरा नहीं खाता। कचरा नहीं खाता, गलाजत नहीं खाता, निजासत नहीं खाता। करता क्या है? कहां उस गलाजतों निजासतों और कचरे और कूड़े में से जो जाल में फंस गया है उसमें से मछली निकाल देता है, गलाजतों को फिर फेंक देता है। दुनिया ने तुम्हारे लिए जाल डाला है तुम्हारा शिकार करने के लिए, तुम्हारी जिम्मेदारी है कि इस जाल में से अपनी हलाल चीजें निकाल दो, उनकी हराम चीजें उनकी। मतलबी दुनिया की चीजें फेंक दो, ये पता चले कि तुम शिकार करने आए हो, शिकार होने नहीं। यहूदियत तुम्हारा शिकार कर रही है। अकलमंद वो नहीं है जो शिकार हो जाए, अकलमंद वो है जो अपना शिकार तलाश के ले जाए। एक जुमला और क्या नौजवानों के लिए एक मैसेज के तौर पर, जब हम मछली
पकड़ने के लिए जाल डालते हैं, तो तालाब में हर किस्म की मछलियां होती हैं, तालाब में हर किस्म की मछलियां होती हैं, आपके जाल में किसी भी किस्म की मछली फंस सकती है। जब कोई मछली आपके जाल में फंस जाए तो खाने से पहले शरीयत से पूछ लो ये वाली जायज है कि नहीं। तो शरीयत से पूछा मैंने, कई मछलियां फंस गई हैं, जिम्मेदारा ने शरीयत हमें ये बताए कौन सी मछली खाना हलाल है, कौन सी मछली खाना हलाल है, कौन सी मछली खाना हराम है। आप जरा सा मुझे इशारा दे दें कौन सी हलाल है। छिलके वाले लफ बदलू पर्दे वाले, कौन सी मछली हलाल है? तो समंदर में मगर हर किस्म की मछलियां हैं, हलाल मछलियां भी हैं, हराम मछलियां भी हैं। जाल में कोई भी फंस सकती है, हराम भी फंस सकती है, हलाल भी फंस सकती है। शरीयत के जिम्मेदार की जिम्मेदारी ये है, शरीफ खानदानों की जिम्मेदारी ये है, हलाल मछली खाएं, हराम मछली ना खाएं। जो शरीयत लम्हों की लज्जत के लिए बेपर्दा मछली के खाने की इजाजत नहीं देती, तो जिंदगी भर की लज्जत के लिए बेहया खवातीन का इंतखाब कैसे जायज हो? बेहया खवातीन का इंतखाब, बेपर्दा खवातीन का इंतखाब। आज लोग कहते हैं मौलाना समाज बिगड़ बहुत रहा है, समाज बहुत बिगड़ा हुआ है, लोग बहुत बेदीन होते चले जा रहे हैं। जब बेछिलके की मछलियां खा के शरीयत को पामाल करोगे तो फिर अच्छी नस्ल के बच्चे कहां से आलमे वजूद में आए? नस्लों की तरबियत तो तमन्नाओं से होती है, हो जाए नस्लों की तरबियत तो तमन्नाओं से होती है। अली करबला का इंतखाब कर रहे हैं तो बहादुर बेटे की तलाश है, बहादुर बेटे के लिए बहादुर खानदान की तलाश है। बहादुर खानदान की तलाश क्यों है? ताकि बहादुर बेटा पैदा हो। आप बताइए अगर समाज में आप हिजाब चाहते हैं तो बेहिजाब खातून से शादी करके आपको समाज में हिजाब मिल जाएगा। जब बहादुर बेटा चाहिए तो बहादुर खानदान की बेटी होना चाहिए, जब बहादुर बेटा चाहिए तो बहादुर खानदान की बेटी होनी चाहिए। जब आपको इफ्फतें चाहिए, इस्मतें चाहिए, हिजाब चाहिए, इज्जतें चाहिए, शराफतें चाहिए, तो आप अपने बेटों के लिए शराफतों का इंतखाब करो, कुदरत तुम्हारी शराफत में इजाफा करेगी। इंटरनेट से बुराइयां हो रही हैं तो खुल के मेंबर से इस्लाह करना पड़ेगा। बेहयाई अली ने रवा ही नहीं रखी। तारीख का एक जुमला पेश कर रहा हूँ, बुरे कर गांव के लिए और कीजिए। इंटरनेट चलाने वाले हजार खसूसियत शब की तारीखी में खलवत में लुत्फानंदोज होने वाले लोगों से मुखातब होकर जुमला कहना चाहता हूँ, और इसलिए खुल के कह रहा हूँ कि खुल के फसाद हो रहा है। जब खुल के फसाद हो रहा है तो खुल के सुलह हो। हमारे दोस्त अजीज फुजल हैं, गुलाम हुसैन मुतू कश्मीर, बड़ी खूबसूरत बात उन्होंने कही। उन्होंने कहा कि जब जंगे सिर्फीन में अमरयास मौला के सामने आ गया और अली चाहते थे कि अमरयास को कत्ल करें, तो आप जानते हैं क्या हुआ? बड़े अदब से इशारा करूंगा, खुल के और मिंबर से ये बातें भी नहीं पढ़ी जा सकती। अली के मुकाबले में कुछ लोग तलवार फेंक के भागे, कुछ लोग शलवार फेंक के भागे। अमरयास उन्हीं में से था, अमरयास उसी में से था जिसने वो इंटरनल लिबास खोल के फेंक दिया। या अली ये फितनों का सरदार है, इसे कत्ल कर दी। या अली या अबुल फितन है, इसको कत्ल कर दी। यही उम्मत मुस्लिमा के कत्ल का जिम्मेदार है, इसे कत्ल कर दीजिए।
मगर इतना बड़ा मुजरिम होने के बाद भी जब उसने अपनी बेहयाई का इजहार किया तो इमाम हया ने अपने चेहरे का रुख बदल दिया। इमाम हया ने अपने चेहरे का रुख बदल दिया, उसकी जानिब नहीं देखा, मौला इसे कत्ल कर दीजिए, ये काफिर है, ये फितना है, ये मक्कार है, ये मुसलमानों के कत्ल का जिम्मेदार है, इसे मार दीजिए, का इसे मार देना कोई मुश्किल काम नहीं है, मगर अली को अपनी हया को बाकी रखना भी जरूरी है। अली उस बाहया इंसान का नाम है कि कातिल भी अगर बेहयाई पर आमादा हो जाए तो अली तलवार रोक देते हैं, कातिल को जाने देते हैं, भागने देते हैं। और ये जब भाग के गया तो मुआविया ने यही पूछा कि अली की तलवार से तू बचा नहीं, अली की तलवार से कोई बचा नहीं, तू कैसे बच गया? इसने यही कहा था, इमाम हया के सामने बेहयाई के इजहार के अलावा कोई हरबा बचा ही नहीं, इसलिए उसने ये बेहयाई की थी। मगर अली ने छोड़ दिया, इसलिए कि अली को बेहयाई पसंद नहीं। अली को बेहयाई पसंद, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि अगर इंटरनेट खुल के बेहयाई करने लगे तो मेंबर से खुल के इस्लाह कर देना चाहिए ताकि नई नस्ल के नौजवान नेट के जाल में फंसने ना पाएं। नई नस्ल के नौजवान किस नेट के जाल में फंसने ना पाएं। नेट चलाना बुरा नहीं है या जाल डालना बुरा है? जाल डालना बुरा नहीं है, जिस्म की कुव्वत के तकाजे ये हैं कि आप मछली खाइए, वाइट मीट की आपको जरूरत है, आप जाल डालिए और खाइए। शरीयत ने शिकार करने को मना नहीं किया है, शरीयत ने अकलमंद आदमी के शिकार हो जाने को बुरा समझा। ये शराफतों का इम्तिहान है कि आप लज्जतों की तरफ जाते हैं या इबादतों की तरफ जाते हैं। वक्ती लज्जत से आप गले मिल रहे हैं या दायमी इबादत के लिए आप हर चीज से छुपा बस मेरे से गौर करो। आपने ये तमन्नाओं की तमन्ना, अली की तमन्ना, एक बेटे की तमन्ना लीजिए अजीज। अली ने तमन्ना की, आलम वजूद मनसे शहूद पर अली की तमन्ना जलवा अफरोज हो गई और कायनात में अब्बास के पहले कदम पड़े। और क्या हैबत है जरी की के कदम जमीन पर पड़े हैं मगर आगोशें इस्मतों में फैला दी। अल्लाह हू अकबर। कभी हसन की आगोश में, कभी हुसैन की आगोश में, कभी ज़ैनब की आगोश में, कभी उम्मे कुलसूम की आगोश में, चार मासूम सिफत अफराद की आगोश में परवान चढ़ने वाली जात को अब्बास इब्ने अली। अब उस अब्बास से जरी का क्या हाल? एक जुमला और जुमले मोतरेजा के तौर पर मैं आपसे बनी किलाब का इंतखाब किया, खानदान बनी किलाब, यानी क्या अरब के खानदानों में बनी हाशिम से बहादुर कोई खानदान था? यकीनन कायनात अरब में बनी हाशिम के खानदान से बहादुर कोई खानदान नहीं था। तो जब बनी हाशिम के खानदान से बहादुर कोई खानदान नहीं था तो फिर अकील ने बनी किलाब का इंतखाब क्यों किया? जब आलम अरब में इतने बहादुर कबीले के होते हुए किसी दूसरे कबीले के इंतखाब क्यों? जब आप तारीख पढ़ेंगे, गौर करेंगे, करबला सुनने के बजाय समझने का शऊर पैदा करेंगे तो ये सवाल ज़हनों में उठेगा और जवाब की तलाश शुरू हो जाएगी। इल्म उठता ही सवाल से है, जब तक क्यों नहीं आएगा बंदे का दिमाग खुल के आगे। इसलिए इस बंदे के निशान सवालिया निशान क्यों कहा लिया इंसान से? इंसान खुद एक सवाल है, इसलिए इल्म किया पहला जीना है सवाल। बच्चा हर चीज के बारे में यही तो पूछता है, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है, ये पूछ नहीं रहा है, अपने शऊर को बालिद किया था कर, अपने शऊर को बालिद किया था कर।
یہ 10 مرتبہ پوچھے کہ یہ کیا ہے تو بتاؤ کہ مائک ہے, یہ ڈانٹ کے نہ کہہ دو کہ کتنی مرتبہ بتایا ہے کہ یہ مائک ہے, اس لیے کہ وہ سن ہی نہیں رہا ہے, سمجھنے کی چیشٹا اور بچے کا ذہن اتنی جلدی تھوڑی مانوس ہو جائے گا کہ آپ نے ایک مرتبہ مائک کہا اور وہ ذہن میں بٹھا لے, آپ کو کئی مرتبہ کہنا پڑے گا تب اسے یاد ہو جائے گا. دیکھیے ہمارے اسلام میں دو حصے, ایک نام اصول ایک نام فروع. اصول میں سوال پوچھنے کا حق ہے, فروع میں سوال پوچھنے کا حق نہیں ہے. اصول دین میں آپ پوچھئے توحید اللہ ایک ہے کیوں ہے, رسول کا آنا کیوں ضروری, قیامت کیوں ضروری, اللہ کے لیے عادل ہونا کیوں ضروری ہے, نبی کے لیے اپنے بعد امام بنانا کیوں ضروری ہے, 12 امام کیوں ہیں, 14 معصومین کیوں ہیں, آپ پوچھ سکتے ہیں. اللہ ایک کیوں ہے آپ پوچھ سکتے ہیں. اور بھی کچھ, جس بچے کو شروع میں سوال کے جواب دے دیے جائیں وہ بڑے ہو کے احمقانہ سوال نہیں کرتا, اور جس بچے کو بچپن ہی سے ڈانٹ ڈانٹ کے چھوٹے چھوٹے سوالات پر اسے روک دیا جائے, بڑا جیسے جیسے ہوتا رہے گا احمقانہ الٹے سیدھے سوالات کرتا رہے گا. کیوں؟ اس لیے کہ بچپن میں اس کے سوال کرنے کی جو کیفیت تھی اسے آپ نے مار دیا ہے, ختم کر دیا ہے, اپنی جہالت سے, اپنی انا سے, اپنے تکبر سے, اپنے غرور سے, اپنی کم سخنی سے, اپنے نہ بولنے سے, کوئی بھی ریزن اور سبب رہا ہو یہ پوچھتا تھا آپ بتاتے نہیں تھے, اب یہ بڑا ہو کہ الٹے سیدھے سوال کرے گا. مگر یہی بچپن سے جب آپ کے سوال جواب دیتے رہیں گے تو بڑا ہو کے بےہودہ سوال نہیں کرے گا, احمقانہ سوال نہیں کرے گا, بلکہ علمی سوال کرے گا, پوچھے گا تو علمی سوال پوچھے گا. ہمارا سماج اگر شریعت کی باغڈور کو سمجھتے ہوئے ان نظریات کو سمجھ لیتا تو اصول دین میں حق تھا پوچھنے کا, مگر جب آپ نے پوچھا اللہ ایک کیوں ہے, معصوم 12 کیوں ہے, یہ معصوم کیوں ضروری ہے, ہمیشہ یہ کہہ کے دبا دیا گیا, خاموش, عقیدے پہ نہیں بات کرتے. اتنا عقیدے میں اس قوم کو دبایا گیا کہ اصول میں سوال کرنے نہیں دیے. اب یہ بندہ بڑا ہو گیا, اب جب تقلید پر آتا ہے, اصول پر آتا ہے, پوچھتا ہے مغرب کی 3 کیوں ہے, عشاء کی 4 کیوں ہے, صبح کی 2 کیوں ہے, روزے 30 کیوں ہے, یہ سوال احمقانہ. اگر توحید سمجھ لی ہوتی تو یہ سوال نہ ہوتا, اگر عدالت سمجھ لی ہوتی تو تکلیف کو نہ, اگر امام سمجھ لی ہوتی تو تکلیف کو نہ, اگر عدالت سمجھ لی ہوتی تو اب تو کیوں ہیں 4 کیوں ہیں یہ نہیں پوچھتے. یہ کیوں کیوں کے سوال جو فروع میں آتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اصول میں اتنا دبا کے رکھا, اور یہی وجہ ہے کہ آج کربلا میں ہم نے صرف مصائب ہم نے کربلا کے لیے ہیں, ہم نے فضیلتیں کربلا کی وصف کر دی. اب جب ہم کربلا کے سلسلے میں کیوں کیوں کرنے لگتے ہیں تو لوگ کہنے لگتے ہیں مولانا یہ کیسی باتیں کرتے ہیں کہ یہ کیوں ہوا, یہ عقیدے کے خلاف ہے. بہت سے لوگ یہ بھی کہتے ہیں وہ بد عقیدہ مولانا وہاں پڑھ رہا ہے کربلا کے ہر سوال پہ سوال کرتا ہے, کیوں کیوں کرتا رہتا ہے, جائیے اس کی مجلس میں جائیے, ہم علی والے ہیں, ہم تو فضائل مولا کائنات پڑھیں گے. اگر کیوں کیوں والے سننی ہے تو ادھر جائیے, وہ پاگل دیوانہ پڑھ رہا ہے. جو عقل کی باتیں پڑھتا ہے وہ دیوانہ ہوتا ہے, اور جو دیوانوں کو جھوم مچا دیتا ہے وہ عقل مند ہوتا ہے. معیار بدلا ہوا ہے, عقل مندوں کا معیار مزاج بدلا. جہاں سوال ہونا چاہیے وہاں سوال کیجیے, جہاں سوال کی گنجائش نہیں ہے وہاں سوال کی گنجائش نہیں ہے. اصول میں آپ پوچھ سکتے ہیں مگر فروع میں آپ یہ سوال کر دیں. تو پھر علی نے بنی کلاب میں عقد کیوں کیا؟ یہ عصمت پہ اعتراض نہیں ہے, عقل کی گرہ کھولنے کے لیے عقیدت کی پختگی کا پہلا زینہ ہے. ہمیں پتہ تو چلے کہ علی نے ایسا کیوں کیا. یاد رکھیے گا یہ معصوم ہیں, ان کا کوئی عمل حکمت اور مصلحت سے خالی نہیں ہوتا. عقل کی گرہ کھلیں گی تو مصلحتیں بھی سمجھ میں آئیں گی اور حکمتیں بھی سمجھ میں آئیں گی. دونوں خاندان بہادر تھے مگر فرق تھا, تلوار کے دھنی بنی ہاشم کہے جاتے تھے,
نیزبرداری کے تھنی بنی کلاب ہے. بنی کلاب نیزبرداری کے دھنی تھے، بنی حاشم تلوار کے دھنی تھے. حضرت حضرت عباس ملاحظہ فرمائیے، جذبات اپنی جگہ، فقاہت اپنی جگہ، کربلا کی قربانی کو مد نظر رکھتے ہوئے غور فرمائیے، جس امام نے بنی کلاب کا انتخاب کیا اسی امام نے زندگی بھر عباس کو تلوار چلانا سکھایا. زندگی بھر تلوار کا ہر فن سکھایا. رہوار کی رفتار کیا ہو تو تلوار کا انداز کیا ہوگا. ہوا سے رہوار باتیں کرے تو سر اڑانے کی رفتار کیا ہوگی. جب رہوار کی گردے با غبار بن کے اٹھ جائے تو اس عالم میں دھنی ویدھن کیسے ہوگا. آنکھیں بند کر کے دشمن کی تلوار، دشمن کے سر کو کیسے کچلا جائے گا. کس طریقے سے میدان جنگ میں اپنے قلب کو قلب نہ بننے دیا جائے اور قوت قلب کا اظہار کر دیا جائے. قلب کے معنی بدلنے کے ہیں. لوگوں کو جنگ کرتے ہوئے جب جنگ کی خوشی میسر ہو تو خوشی میں شجاعت ہاتھ سے نہ جانے پائے، جب غم ہو تو غم کی کیفیت میں تلوار چھٹنے نہ پائے. اس انداز میں میرے جنی جنگ کرنا ہر فن سکھایا ہے. بھوک میں کیسے لڑتے ہیں، پیاس میں کیسے لڑتے ہیں، دشمن کی تعداد کتنی ہو تو کیسے لڑتے ہیں، ہزاروں کی تعداد ہو تو کیسے لڑی جائے، پہلوانوں کی تعداد ہو تو کیسے لڑی جائے، تلوار کے دھنی مقابل میں ہو تو کیسے لڑی جائے، نیزے کے دھنی سامنے ہو تو کیسے لڑی جائے، تلوار سے تیر کیسے کاٹے جاتے ہیں، تلوار سے نیزہ کیسے ختم کیا جاتا ہے. ہر فن کو سکھا دیا گیا ہے غازی کو. ہر فن سیکھنے کے بعد توجہ کیجیے گا، ہر فن تلوار کا سیکھنے کے بعد اب بہادر زندگی بھر جنگ سیکھ چکا ہے، زندگی بھر تلوار کا فن سیکھ چکا ہے. جب تلوار کے جوہر دکھانے کی بات آئی تو دوسرے وقت کے امام نے سیکل کرتے ہوئے دیکھا، تلوار کو لیا، گھٹنے پہ رکھا اور توڑ دی. کیوں؟ کہا کل کربلا میں تلوار کی جنگ نہیں کرنا ہے. قسم خدا کی ملاحظہ فرمائیے عظمت حضرت ابوالفضل عباس، کل تلوار کی جنگ نہیں کرنا ہے، تلوار توڑ دی اس نے. کیوں توڑی؟ کہا اس لیے کہ بنی حاشم تلوار کے جری اور بہادر ہیں، مگر تمہیں کل کربلا کے میدان میں باپ کے لہو کی تاثیر نہیں دکھانی ہے، ماں کے دودھ کا اثر دکھانا. علی کی تمنا تھی بہادر بیٹا میرا لال، تجھے کل تلوار نہیں چلانا ہے کربلا میں، بلکہ کیا کرنا ہے، نیزہ برداری کرنی ہے. اگر تلوار چلانا ہوتی تو حسین کی نے تلوار نہ توڑی ہوتی. عباس تمنا علی ہے، کربلا میں حسین کے کام آئے. علی کی تمنا عباس ہے، عباس کربلا میں کام آئے. علی کی تمنا کی تکمیل کرنا حسین کی ذمہ داری ہے. تو معلوم تو ہو کہ بنی حاشم کو چھوڑ کر بنی کلاب نے اب اسی لیے کیا تھا، تلوار توڑ دیں کہ بنی حاشم کی شجاعت نہیں دکھانا ہے، نیزے کی جنگ کر کے بنی کلاب کی شجاعت دکھانا ہے. لفظ بدلتا ہوں، اب عباس اس جری کا نام ہے جس نے سب نے تو قربانیاں دی ہیں، عباس نے پہلے فن کی قربانی دی ہے پھر جان کی قربانی. پہلے زندگی بھر سیکھا ہوا فن قربان کیا اور اس کے بعد عباس نے اپنی جان قربان کی. اور بڑی دقیق نظر ہے مولا کا اس عاطف نظری. کچھ واقعات ہیں جو ہیں واقعات، خطابت نہیں کرنا چاہتا ہے، میں آپ کو واقعہ سنا، حالانکہ میری عادت نہیں ہے قصے سنانے، مگر وہ قصے جو تحقیق طلب، جو علمی، جو آپ کے معیار سماعت کو آگے بڑھا سکے ان کو سنانا ضروری. روایت کہتی ہے جب مولا عباس کربلا میں آئے دو محرم، تو کسی محرم کی تاریخ کا واقعہ ہے، یہ ضرورت نہیں کہ کس تاریخ، لیکن واقعہ یہ ہے کہ مولا عباس ایک شخص سے ملاقات کرتے ہیں اور ایک گھوڑے کو پہچان لیتے ہیں. گھوڑے کو پہچان لیتے ہیں، اس شخص سے وہ گھوڑا لے لیتے ہیں، لیکن مولا حسین کی خدمت میں
اور فرماتے ہیں مولا ملاحظہ کیجیے یہ وہی گھوڑا ہے نا جو جنگ صفین میں بابا سے چڑا لیا گیا تھا. اللہ یہ واقعہ ہمارے ایک عزیز دوست مولانا بہر صاحب مولانا رئیس الوائزین صاحب کے سب سے چھوٹے بیٹے وہ بھی خطابت کرتے ہیں سیریا کا کچھ ساتھی سے. وہ ایک دن میں جناب عالم کے حرم میں زیارت کے بعد دعا کے بعد بیٹھا ہوا تھا. انہوں نے آگے کا مطلب ایک مسئلہ ہو انہوں نے یہ روایت سنی جو میں نے پڑھی کہ مولا عباس اس گھوڑے کو کا یہ روایت والد مرحوم ہیں یعنی علامہ جناب صاحب رئیس الوائزین پڑھا کرتے تھے لیکن ابا نے کبھی حوالہ نہیں کیا اس روایت. تو چونکہ ابا بہترین باتیں نہیں کرتے تھے ایک معتبر خطیب تھے انہوں نے حوالہ نہیں کیا لیکن مجھے حوالے کی تلاش. الولد سر لابی بیٹا اپنے باپ کا راز ہوتا ہے بڑی خوبصورت بات. میں نے ان سے کہا کہ بہن میاں چھوٹے ہیں ہم نے کہا بہن میاں روایت بھی بہت اچھی ہے اور آپ کے پوچھنے کا انداز بھی بہت اچھا ہے مگر کیا آپ مجھے یہ بتا سکتے ہیں کہ جنگ صفین کس سن میں ہوئی؟ نے کہا 38 ہجری میں جنگ صفین ہوئی اور کربلا 61 ہجری میں ہوئی. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ والد مرحوم نے یہ پڑھا تھا کہ وہ گھوڑا جو صفین میں کھو گیا تھا چرا لیا گیا تھا یہ وہی گھوڑا ہے یقیناً عباس کی مسند نظری ہے. 5 سال کے بعد دنیا آدمی کے بچے کو نہیں پہچانتی کہ کس کا بیٹا ہے. 5-10 برس کے بعد دنیا نہیں پہچانتی. ہم ہی جب گاؤں میں جاتے ہیں تو بڑے بڑے بچوں کو دیکھتے ہیں تو پوچھنے میں یہ بیٹا کس کا ہے؟ ارے مولانا آپ ہی نے تو ان کا نام رکھا تھا. ارے نام رکھا تھا اب یہ 5 برس کے ہیں. جب نام رکھا تھا تو کچھ اور شکل تھی اب کچھ اور شکل ہے. ہمارے پاس جو شکل ہے وہی والی ہے. ہماری شکل تھوڑی بڑی ہے. آدمی بڑھتا ہے تصور تھوڑی بڑھتے ہیں. ہم نے کہا بھائی وہ الگ تھا یہ الگ ہے وہ معاملہ الگ تھا. ہم آدمی کا بچہ نہیں پہچان مگر اللہ نے عباس کی وسعت نظر. میں نے کہا مولانا 23 برس. کہنے کہ آپ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ میں نے کہا کہنا یہ چاہتا ہوں کہ پہلے تو اس روایت کو معقولیت کے دائرے میں لاؤ. اس لیے کہ گھوڑے کی عمر کتنی ہوتی ہے یہ تو مجھے بھی نہیں پتا. تو میں نے کہا پہلے یہ پتا لگاؤ کہ گھوڑے کی عمر کیا ہوتی ہے. اس نے کہا یہ تو وہی ہو گیا کہ نماز بخشوانے آئے تھے روزے کے لیے پڑ گئے. نماز بخشوانے آئے تھے روزے کے لیے پڑ گئے. ہم تو روایت کا حوالہ دیکھنے آئے تھے آپ نے روایت ہی مشکوک بنا دی. میں نے کہا مشکوک نہیں بنا رہا ہوں مضبوط بنا رہا ہوں. کتاب لکھی ہے حیات الحیوان 3 جلدوں میں وہ کتاب ہے. غالباً اس کا اردو ترجمہ بھی ہو گیا ہے. جو حیوانات میں روچی رکھتے ہیں وہ اپنا اس کا مطالعہ ضرور کرتے ہیں اور اس کو ضرور پڑھتے ہیں چونکہ وہ اچھی کتاب ہے. اہل سنت کی عالم میں بہت انہوں نے لکھا علامہ دمیری. تو میں نے ان سے کہا کہ یہ کتاب آپ جائیے لائبریری میں ہوگی آپ تلاش کیجیے. کہنے لگے ٹبلا میں نے روایت سنا دی آپ نے اسے معقولیت کے دائرے میں لانا اب بقیہ کام آپ ہی نے کرنا. میں نے کہا بھائی جاؤ جب تم گھوڑے کا باپ کھولو گے تو اور بھی گھوڑوں کا تذکرہ ملے گا ایک پوری مجلس گھوڑوں پہ تیار ہو جائے گی. کیا پریشان گھوڑے کے بارے میں اور بیٹر مل جائے گا. ہاں نہیں یہ شوق بھی آپ ہی پورا کر لیجیے. جب جستجو ہو جاتی ہے کسی چیز تو ہم نے کہا ٹھیک ہم گئے علامہ دمیری کی کتاب اٹھائی اور اس میں باب فرس میں بہت سے واقعات ہمیں ملے. واقعات بہت سے اچھے اچھے واقعات کبھی وقت ملا تو میں وہ واقعات بھی سنا پاؤں. ابھی میرے چونکہ موضوع سے ریلیٹڈ نہیں ہے جناب عباس کی وسعت نظر ہی بتانا چاہتا ہوں اس لیے میرے موضوع سے ریلیٹڈ نہیں ہے تو میں پیچھے آ رہا ہوں. جہاں میں نے وہ کتاب پڑھی تو اس میں یہ لکھا تھا کہ عربی نسل کا گھوڑا من 40 الی 60 سنہ
40 से 60 साल की उम्र का होता है। क्या बात है, 40 से 60 साल की उम्र का होता है। मैंने कहा आप ये रिवायत मकबूलियत के दायरे में, इसलिए कि जो बच्चा जो घोड़ा से वीर में लड़ने के लिए आया था, जिसे गधों ने चुरा लिया था, गधों ने चुरा लिया था, उस घोड़े की उम्र 23 बरस अगर ऐसे है तो अगर उस वक्त 20 बरस की हो रही होगी तो ये घोड़ा कम से कम 60 बरस जिंदा रह सकता है। ज्यादा करबला में भी वो घोड़ा लड़ने के लिए आ सकता है। तो लेकिन हमने खाली किसी पर इत्तेफाक नहीं किया, क्योंकि ये तो किताब है और नजरिया है किताब का। थ्योरी क्या कहती है, प्रैक्टिकल क्या कहता है, ये तो थ्योरी है, नजरिया है, प्रैक्टिकल क्या कहता है। तो अजमेर जिला में एक इलाका है पुष्कर घाटी, सुना होगा, बहुत बड़ा मेला वहां लगता है, वहां घोड़ों का मेला। तो जब वहां मेला लगा और हम घर गए तो हमारे खालदार भाई जो है घोड़ों के बड़े शौकीन है, खरीदने पर वो घोड़े खरीदने जा रहे थे। मैंने कहा भाई मैं भी चलूंगा, मौलाना आप क्या करेंगे वहां जाए। मैंने कहा मौलाना का भी दिल होता है, घोड़ा देखेंगे, तलवार देखेंगे। उनको नहीं बताया कि रिवायत की तहकीक करनी है। मैंने कहा आप ले चलिए, वहां का बिल्कुल हमारे लिए भाई इतना बड़ा करते हैं, मौलाना की बात टाल भी नहीं सकते, कौन टाल सकता मौलाना। और मौलाना मोहम्मद और खतीब हो तो सोने में सुहागा, फिर कौन टालेगा। उन्होंने मोहब्बत में कबूल कर दिया और हम वहाँ गए। फिर घोड़ों बेचने वालों से हमने पूछा कि भाई इसको घोड़े की उम्र क्या होगी। उन्होंने कहा मौलाना अगर अच्छी खिलाई पिलाई हो जाए तो 40 साल जी जाता है, वरना आदमी 60 साल से ज्यादा नहीं जीता। आप जानवर की बात करें, ये थी अब्बास की उस आते नजरी के जिसे इतनी शनाख्त हो। हम बच्चा नहीं पहचानते मगर अल्लाह रे अब्बास को, मगर जो नजर का धनी था वो तलवार का धनी था, मगर उस जरी की तलवार तोड़ दो काम बड़े अजीबोगरीब हो गए। किसी जरी की तलवार तोड़ देना और उसी जरी से करबला के तपते हुए रेगजार में पानी के लिए 9 कुएं खुदवा, खुदा की जनाब अब्बास की अजमत। आपसे कहा 9 कुएं खोदो, अल्लाह ने फरमाया प्यासों के लिए सभी याद करो, एक कुआं, दो कुआं, तीन कुआं, कहती 7 कुएं अब्बास। मौला तलवार तोड़ दी है, नेजा हाथ में दिया है, 9 कुएं खुदवा दिए हैं। मौला जब जरी इतनी मेहनत कर चुका हो तो फिर जंग क्या करेगा। तुम नहीं जानते अब्बास की ताकत को। जंगे से फील में जब दुश्मन ने घाट पे कब्जा कर लिया है तो एक मरतबा अब्बास को भेजा मेरे मौला ने कि जाओ मेरे शेर पानी का घाट छीन लो। एक जुमला कहा था मेरे मौला अब्बास ने मौला अली से, मौला इतना बता दीजिए कि फरात से कब्जा हटाना है या फरात काट के आपके कदमों में लगाना है। आपके कब्जों में लाना है, आपके कब्जे में लाना है। अली ने बाजुओं पे हाथ रखा, मेरे शेर खबरदार फरात काट के नहीं लाना है, सिर्फ कब्जा हटाना है। अब्बास की अली की तमन्ना है, अब्बास की तमन्ना थी कि बाबा के कदमों में ये कब्जा की हुई फरात काट के पहुंचा दूं। कई बरस तक ये तमन्ना करवटे बदल रही थी। हुसैन जानते थे कहीं सिफीन की तमन्ना करबला में पूरी ना हो जाए, इसलिए 9 कुएं खुदवा के कुव्वत को कमजोर कर दिया ताकि इतनी कुव्वत ना रह जाए कि उस मैदान पर पहुंच जाए कि फरात काट के ले आए। इसलिए तलवार तोड़ी, 9 कुएं खुदवाए और शेर की पूरी ताकत को सर्फ कर दिया कि अब्बास ताकत के इस्तेमाल पे ना आ जाए। और अब्बास से जरी ने फन को कुर्बान कर दिया और नेजे से वो जंग की है जिसकी मसीलो नजीर नहीं मिलती। जब यजीद के दरबार में यजीद शहजादी से मुखातब होके कह रहा था कि तुमने देखा नहीं हमने हुसैन को कैसे कत्ल कर दिया, हमने तुम्हारे बेटों को कैसे कत्ल कर दिया, भाइयों और भांजों को कैसे कत्ल कर दिया, तो शहजादी ज़ैनब ने एक ललकार के कहा था तो तुझे ये भी याद नहीं है कि तेरे हजारों की फौज को मेरे एक भाई ने टूटे हुए नेजे से कैसे काट कर। तुझे ये याद नहीं है
उस अलमदार ने अपनी शजाअत और अपनी हिम्मत से अलम के उस जोश बलबले को कैसे बरकरार रखा है। रिवायत के लफ्ज सुना दूं आपको, यजीद का दरबार है, यजीद है अलम को गौर से देख रहा है। बहुत देर तक जब अलम को गौर से देखता रहा तो पूछने लगा, ये बताओ करबला में ये अलम किसके हाथ में था। मैंने खत्म कर दी दुआ, करबला में ये अलम किसके हाथ में था। किसी ने पूछा, यजीद क्यों पूछ रहा है। कहा, नहीं बताओ किसके हाथ में था। कहा, क्यों पूछ रहा है। कहा, देखो पूरा अलम खून से सुर्ख है, जहाँ वजह खून के धब्बे लगे हुए हैं, मगर वो जगह खून से खाली है जहाँ से अब्बास ने अलम को पकड़ा था। अब्बासी की जगह अल्लाह जिस जगह से अलम को पकड़ा था वहां तमन्ना, फातिमा की दुआ। फातिमा ने जिसे अपना बेटा कहा, एक आलिम दीन रोजाना रोजा इमाम हुसैन पे मसाइल पढ़ते थे। एक मर्तबा ख्वाब में देखा शहजादी आई है, कह रही है, शेख तू मेरे बेटे की कब्र पे मसाइल नहीं पढ़ता, तू मेरे बेटे के रोजे पे मसाइल नहीं पढ़ता। मर्तबा शेख ने हाथ जोड़ के कहा, बीबी रोजाना आपके बेटे पे पढ़ता हूँ, रोजाना आपके बेटे पे पढ़ता हूँ। कहा, सिर्फ हुसैन मेरा बेटा है क्या, अब्बास मेरा बेटा नहीं। ये अयाम मसाइल में कमी के नहीं आता था, ये अयाम रोने में कमी ना की। इस अज़ा खाने की आखिरी मजलिस है, कल 3 बजे आपको यह अज़ा खाना जरूर याद आएगा। कल हम हुसैन की वजह से जो भी सवारी दर से गुजरे उस अरब से कहना, अगर सूरमा हो तो तलवार खोलो और फिर मुकाबले में आओ, कुछ देर तक हम लोग तलवारबाजी कर, जो भी गुजरे कह देना। अब्बास चौराहे पे खड़े हुए, देखा एक नकाब पोश सवार गुजर रहा है, घोड़े पर सवार है, सिर्फ आंखें दिखी हैं, पूरा स्याह लिबास पहने हुए है। अब्बास ने उस आदमी आने वाले को देखा, हाथों को जोड़ के कहा, आने वाले मेरा बाबा कह के गया है, जोर आजमाई कर लेना, तलवारबाजी कर लेना, अगर अरब का सुरमा है तो तलवार तोल के मैदान में आ जा, हम कुछ देर तलवारबाजी कर लें। आने वाले ने आओ देखा मत आओ फौरन तलवार को नियाम से निकाला और अब्बास पर हमला करना शुरू किया। अब्बास को हमले का वक्त दिया। रिवायत कहती है कई घंटे तक उस आने वाले में और अब्बास में जंग होती रही, तलवार के सारे रद्दो बदल होते रहे, सारे हमले होते रहे। जब कई घंटों तक दोनों जियाले लड़ते रहे तो रिवायत कहती है अब्बास ने तलवार को जमीन में गाड़ा, अपने बाजुओं पे हाथ रखे, कहा, आने वाले तू कौन है। अब अब्बास के बाजुओं में दर्द होने लगा, अब इससे ज्यादा जंग की हिम्मत नहीं है। एक मरतबा जैसे ही आने वाले ने सुना, नकाब उलट दिया, कलेजे से लगा लिया, ये मेरी तमन्ना हो गए और हुसैन का एक कड़ियल जवान अली अकबर बचा है।
भैया आका रंग की इजाजत दे दीजिए, मौला रंग की इजाजत दे दीजिए। एक मरतबा मौला हुसैन ने फरमाया, अब्बास तू तो मेरे लश्कर का आलमदार, तुझे मरने की इजाजत कैसे दे दूं। एक मरतबा रिवायत कहती है, अब्बास ने खामोशी से दाईं तरफ देखा, बाईं तरफ देखा और खामोश खड़े हो गए। हुसैन समझ गए, अब्बास यही कहना चाहते हैं, मौला अब वो लश्कर कहां जिसका मैं आलमदार था, सुन के फरमाया, मेरे शेर मैं ये तो नहीं कहता कि तू जंग के लिए चला जा, मगर हाँ इतना जरूर कहूंगा, अतफाल हुसैनी के लिए कुछ पानी की सबील कर लो, कुछ सबीले आप कर लो। लुआदादारों अब्बास ने सुना, एक मरतबा तैयार हुए। रिवायत कहती है, जनाबे सकीना के करीब आए, सूखा हुआ मशकीरा लिया, सकीना ने बच्चों को जमा किया, ए मेरे प्यारे बच्चों जमा हो जाओ, ए मेरे अजीजों जमा हो जाओ, ए मेरे साथियों जमा हो जाओ, सुनो अब तक जो गया है वो करबला से वापिस नहीं लौटा, मगर अब घबराना नहीं, अब मेरा चचा अब्बास पानी लेने जा रहा है, पानी लेकर आएगा। लो अदातरों अब्बास तैयार हुए। रिवायत की अजीब गरीब जुमले हैं अजीजों। रिवायत कहती है, मौला अब्बास मैदाने कारजार में पहुंचे, इधर रिवायत की लफ्ज ये, मौला हुसैन ने फरमाया, मेरे लाल अली अकबर मेरे शेर की जंग बताओ, मेरे बेटा अली अकबर मेरे शेर की जंग बताओ, मेरा बहादुर सिपाही कैसे लड़ रहा है। मर्तबा रिवायत कहती है, अली अकबर आपको देखा हाल बताने लगे, बाबा अलम तेजी से फुरात की तरफ जा रहा है, बाबा अलम तेजी से फुरात की तरफ बढ़ रहा है, बाबा अलम तेजी से फुरात के करीब जा रहा है, बाबा अलम फुरात के करीब पहुंच गया, बाबा अब अलम दिखाई नहीं देता। इमाम ने फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा शेर तराई में पहुंच चुका है, मेरा तेर तराई में पहुंच चुका है, मशकीजे को भर रहा है। इधर अब्बास सफों को चीरते हुए फरात के करीब करे आए, फरात बढ़ाने के बाद रिवायत कहती है, एक मरतबा अब्बास ने एक चिल्लू पानी भरा और पानी भरने के बाद जैसे ही देखा प्यासी सकीना की तस्वीर नजर आ गई। एक मरतबा पानी को चिल्लू को लेकर दरिया के मुंह में मार दिया और मुतवज्जे होकर कहने लगे, असबे बा वफा कम से कम तू तो पानी पी ले, मगर वफादार का रहवान भी कितना वफादार, शायद यही कह रहा था, मौला अतफाले हुसैनी खैमे में तीन दिन से प्यासे हैं, हम पानी कैसे पी लें। अल्लाह तपता हुआ जिगर है अब्बास का, असलहों की गर्मी है, कारजारे करबला की गर्मी है, जिगर कबाब हुआ जा रहा है, कैफियत अजीब व गरीब है, मगर अल्लाह जहाँ प्यास की शिद्दत का गलबा हो वहाँ। अब्बास ने रिवायत कहती है, फुरात में उतर के सांस भी रोक ली थी कि कहीं ऐसा ना हो फुरात की ठंडक अब्बास के जिस्म में सरायत करने लगे। इधर अब्बास मशकीदा भर के फरास से निकले हैं, मतलब आवाज देते हैं अली अकबर, बाबा अलम फिर नजर आने लगा। इधर फौज-ए-अश्किया में कोहराम तलातुम मच गया, आवाज दी पिसरे साद ने, अरे सब मिलके हमला करो, अगर शेर पानी लेके चला गया और हुसैन ने पानी पी लिया तो फिर करबला की जंग का जीतना मुश्किल हो जाएगा, सब मिलके हमला करो। लो अदनाओ चारों तरफ से हमले होने लगे, मगर टूटे हुए नेजे से तीरों को काटता हुआ, तलवारों को पाटता हुआ, लाशों के ढेर लगाता हुआ अली का शेर आगे बढ़ता जा रहा है। रिवायत कहती है, एक शकी ने छुप के एक ऐसा वार किया, अब्बास का दाहिना बाजू शहीद हो गया। आवादी वल्लाह एक कता तुम यमनी इन्नी वहां भी अबदन अंतरी, कसम खुदा की अगर तुमने मेरा दाहिना बाजू कलम भी कर दिया है तो क्या हुआ, मैं अब भी हुसैन की नुसरत करता रहूंगा। इधर अब्बास का दाहिना बाजू कटा, उधर अली अकबर ने फरमाया, बाबा अलम को झटका लगा, हुसैन ने कमर पकड़ ली, जिगर पकड़ लिया, ए परवरदिगार मेरे अब्बास के बाजुओं की शायद। अभी कुछ देर के बाद अलम नजर नहीं आता था, अब्बास ने
دوسری آنکھ میں خون بھر آیا ہے، عباس کو ظاہراً نظر نہیں آتا، گھوڑے پر سوار ہے، مگر ہیبت کا عالم یہ ہے چاروں طرف سے دشمنوں نے گھیر لیا ہے، مگر ہیبت ایسی ہے، جلال ایسا ہے، روب و دبدبا ایسا ہے، شجاعت کے آثار ایسے ہیں، بازو کٹنے کے بعد بھی کسی کی ہمت نہیں ہے کہ عباس کا سر تن سے جدا کر سکے، عباس کے قریب جا سکے، عباس کو گھوڑے سے گرا سکے۔ جب کسی کو کچھ نہ بنی تو کہا اب کیا کریں، چاروں طرف اشقیا گھومتے رہے، کہا ایک گرزے آہنی لایا جائے۔ حضرتانو آپ نے ہمیشہ صرف گرزے آہنی سنا ہوگا، آج میں آپ کو گرزے آہنی کی تفسیر بتا دوں۔ میں گرزے آہنی بتاتا ہوں۔ جب میں جودھ پور کے میوزیم، ادے پور کے میوزیم گھر میں گیا نا، میں نے وہاں دیکھا ایک اسلحے کے نیچے گرزے آہنی لکھا ہوا تھا۔ آپ جانتے ہو گرزے آہنی کیا تھا؟ آپ کے تصورات گدا کے ہوں گے، نہ جانے کسی تلوار کے ہوں گے، کسی نیزے کے ہوں گے، کسی خنجر کے ہوں گے، مگر نہیں میرے عزیزوں، جو میں نے اس کیفیت کو دیکھا ہے آپ کو بتا دوں۔ آپ یقین کیجئے، اگر آپ کے کلیجے میں، اگر آپ کے دل میں، قلب میں کلیجا ہے نا، تو یقین جانیے عباس پہ گریہ کرنے سے آپ کو کوئی روک نہیں سکے گا۔ میں نے دیکھا ایک لوہے کا گولا ہے، اس لوہے کے گولے میں باریک باریک کیلے لگے ہوئے ہیں۔ لوہے کا گولا ہے بڑا سا، اس بڑے سے 4 سے 5 کلو کے گولے کے اندر لوہے کی باریک باریک کیلے لگی ہیں، اس کا چلانے والا اسے پکڑ نہیں سکتا ہے، وہ سوئیاں ہاتھ میں چپ جائیں گی۔ اس لوہے کے اس گولے میں جس میں چاروں طرف باریک باریک کیلے لگی ہیں، ایک زنجیر بنی ہوئی ہے، جو 3 سے 4 میٹر کی زنجیر ہے، چلانے والا اس زنجیر کو پکڑتا ہے اور اس لوہے کے گولے کو گھماتا ہے۔ کسی میں ہمت نہیں تھی کہ عباس کا سر قلم کرتا، گھوڑے کے قریب جاتا، عباس پہ حملہ کرتا۔ اس شقی نے گرزے آہنی منگایا، وہ گرزے آہنی جس میں
ये सारी मिल्लतें जाकरीन पढ़ते हैं, सब मिल्लतें अपनी जगह सही है, लेकिन मैं ये सोचता हूँ हुसैन ने अब्बास ने इसलिए कहा था कि जिंदगी भर अपने भाई को अब्बास ने आका कहा है। और अरब का दस्तूर ये है कि गुलाम आकाओं के जनाजे उठाते हैं, कहीं आका किसी गुलाम का जनाजा नहीं उठाता। अब्बास ने वसीयत इसलिए की थी कि तहजीब